किसी को बतौर मजदूर रखा है, शाम तक काम करना है, 100 रुपए देने हैं, तो आपका मुलाजिम है, गुलाम नहीं है। वो जब 8 घंटे पूरे हो जाएंगे सलाम करेगा और जाएगा। और अगर आपने किसी को रखा है खानसामा की हैसियत से और आप कहे भाई आज वो नहीं आई, भंगन वगैरह नहीं आई है, जरा जाओ हमारा वो टॉयलेट साफ कराओ, वो साफ कर देगा। जनाब मैं आपका खानसामा हूं, मैं टॉयलेट साफ करने के लिए मुलाजिम नहीं हुआ। तो लिमिटेड टाइम और फराइज भी लिमिटेड, ये एम्प्लॉयर एम्प्लॉय के हैं। वो फराइज अदा करने के बाद वो आपके बराबर का शहरी है, एक वोट आपका एक वोट उसका, कोई फर्क नहीं। आप